आज दिन का शुरुआत होता है हमारा ऑफिस जाने से, क्योंकि आज हमको 8 बजे ही ऑफिस जाना था। ऑफिस में फिर हम अपन आ जाते हैं, पैदल ही आते हैं। ऑफिस में पहुंचने के बाद अपना बैग उग रखते हैं। बैग लेने के बाद अपने काम को समझते हैं। फिर यहाँ पर देखिए काम कर रहे हैं, और यहाँ पर आने के बाद फिर हम अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। ये पूरे ऑफिस का व्यू है। फिर आज काम बहुत कम होने के कारण आज बहुत जल्द ही घर के लिए निकल जाते हैं, रूम के लिए। जो ही रूम पे आते हैं तो एकदम भूत बंगला जैसा सब सुनसान है, क्योंकि आज होली का दिन था। कोई नहीं आसपास क्वार्टर में दिख रहा था, पूरा रोड खाली था। एकदम नॉर्मल लग रहा था कि आज कोई है ही नहीं है। पूरे रेलवे क्वार्टर एकदम खाली थी, कोई नहीं। देख लीजिए दूर दूर तक कोई दिख नहीं रहा है, एकदम सब सुनसान है, पता गिरा हुआ है।